हेलो एवरीवन। तो मेरा नाम डिगेश्वर है और मैं अभी 20 साल का हूँ। और एक साल पहले मेरा वेट 40 केजी के अराउंड हुआ करता था और अभी मैं 70 केजी के आसपास हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं अपने फुल डे ऑफ ईटिंग का। तो मैंने किस तरह एक साल में अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया, किस तरह मैंने वेट गेनिंग की, राइट। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, तो लास्ट तक आप इस वीडियो को देखते रहें। दूसरी बात, मैं एक स्टूडेंट हूँ, तो ये जो डाइट प्लानिंग है वो आपके इनकम, टाइम और मेहनत को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। सो कीप वॉचिंग। गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो अभी हुए हैं सुबह के 7 और उठते ही आपको पीना है कोई भी लिक्विड, लाइक वाटर पी सकते हो, राइट। सो सुबह उठते ही न तो आपको बाथरूम जाना है, नहीं मूड होना है, उठते ही आपको पीना है बॉइल वाटर 2 ग्लास, ओके। क्योंकि हमारे जीभ के नीचे क्या होता है, हमारे एंजाइम होता है जो हमारे पाचन में हेल्प करता है, राइट। तो सबसे पहले उठते ही आपको कहीं नहीं जाना है, 2 ग्लास पानी पीना है, ओके। नेक्स्ट मिलते हैं अपने, उसके बाद फ्रेश होकर मिलते हैं अपने डाइट के टाइम पे। Hey, what's up everyone? Back again with my first meal, जिसमें मैंने लिया मिल्क विदाउट शुगर। देखो यार, अगर आप फिटनेस में आ रहे हो तो आपको सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ेगा। अगर आप अपनी लाइफ से 3 चीज़ें निकाल देते हो ना, जैसे मैं तीन चीज़ों को नहीं खाता, मैदा, शुगर और चाय कॉफ़ी, ये तीनों चीज़ें अपनी ज़िंदगी से निकाल दो, आपकी 70% प्रॉब्लम तो ऐसे सॉल्व हो जाती है फिटनेस से रिलेटेड, ओके। सो हटाओ, अब अपने डाइट पे आते हैं। तो हमारे फर्स्ट मील में मैंने लिया है मिल्क लिया है विदाउट शुगर, और इसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी ऐड की है, राइट, ओके। इससे मिल जाएगा आपको प्रोटीन, मिल जाएगा। हल्दी तुम्हारे इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने में हेल्प करेगी, राइट। और काप्स के लिए मैंने लिया है पतंजलि के बिस्किट, ठीक है, जिसमें 0 कोलेस्ट्रॉल है और फैट परसेंट अराउंड 13 ग्राम है। और क्या बोलते हैं, प्रोटीन आपको अराउंड 8 ग्राम मिल जाएगा। और क्या बच गया अपना वो काप्स मिल जाएगा 74 ग्राम। सो स्पेशली मैंने इसको काप्स के लिए लिया है, तो आपको पूरी नहीं खानी है, आधी लेनी है, ठीक है। बाय बाय, मिलते हैं। हेलो एवरीवन। तो अभी बज चुके हैं 11 और मेरे स्नैक का टाइम हो चुका है। सो स्नैक में मेरे पास है चने, राइट। सो मैंने रात में भिगा के रखे हुए थे चने, तो इस वजह से अभी आपको थोड़े से चने लेने हैं, कुछ चने रात के लिए बचा के रखना है आपको, मतलब शाम के स्नैक के लिए, ठीक है। तो आप अराउंड 50 to 70 ग्राम चने ले सकते हो अभी, ठीक है। 100 ग्राम भी ले सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है, ओके। सो मिलते हैं अपन नेक्स्ट मील में 2 बजे। बाय बाय, हैव अ नाइस डे। तो एवरीवन, बैक अगेन विथ थर्ड मील, और इसमें मैंने लिया है 150 से 200 ग्राम राइस और ग्रीन चिली, राइट, और दाल विथ पालक के साथ। और मैंने लिया है ये आपका क्या हो गया, सैलेड, और साथ में पनीर मटर की सब्जी, पनीर मटर आलू की सब्ज़ी, ठीक है। सो पनीर से आपको प्रोटीन मिल जाएगा और मटर से भी प्रोटीन मिल जाएगी, और आलू से आपको काप्स की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। दाल में भी, सबसे बड़ी दाल में भी आपको प्रोटीन मिल जाएगी। और विटामिन के लिए मैंने लिया पालक लिया है, सैलेड फाइबर के लिए, और चावल काप्स के लिए कुछ विटामिन मिल जाएंगे। और ग्रीन चिली का तो आपको बताया ही था, विटामिन सी, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट मील में, बाय बाय साइड। और अभी बज रहे हैं दोपहर के 4 और मेरा हो चुका है स्नैक का टाइम। तो स्नैक में मेरे पास ऑप्शन है चने चाट का। सो देखते हैं बनाने की रेसिपी क्या है। सो मैंने लिए हैं 100 से 150 ग्राम चने, तो मैंने रात में भिगा के रखे थे, राइट। और ये है सैलेड, इसमें मैंने थोड़ा धनिया पाउडर मिक्स किया है और थोड़ा सा सॉल्ट है, आप सब पूरा मिक्स कर लेते हैं। ये रहा कोरिएंडर, थोड़ा सा बच गया है, ओके। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखो इसमें सारी चीज़ें आपकी मिक्स हो गई है। सबसे पहले ये तुम्हारा सैलेड जो तुम्हें फाइबर प्रोवाइड करेगा, ठीक है, जो आपकी मसल बिल्डिंग में हेल्प करेगी। एंड ये तुम्हारी क्या बोलना चाहिए, ये चना स्प्राउट, इसमें प्रोटीन में हेल्प करेगा। कोरिएंडर और चिली के बारे में तो बता ही दिया, विटामिन सी, लेमन विटामिन सी, कुछ विटामिन सी, ठीक है, गुड फॉर योर स्किन एज वेल एज योर बॉडी फंक्शंस, ओके। सो आफ्टर मिक्सिंग वेल, आपको मैं टेस्ट करके बताता हूँ कैसा लग रहा है। ये अपना चना चाट रेडी है। सो टेस्ट करके बताता हूँ कैसा लग रहा है। सुपर। तो आप भी बनाओ और ट्राई करो और एंजॉय करो। बाय बाय।
तब तक के लिए बाय बाय, खाओ और इन्जॉय करो, अब मुझे भी खाने दो। ओके बाय बाय। गाइस अभी मेरा वर्कआउट कंप्लीट हो चुका है। वर्कआउट के बाद मैं आ चुका हूँ आउटडोर ऑफ द होम। तो जहाँ मैं अभी एग वाले के पास आया हूँ, तो मैं आमलेट खा रहा हूँ। तो अभी मैंने लिया है 4 अंडे से आमलेट खा रहा हूँ, और आपको इससे करीबन 20 से 25 ग्राम आपको प्रोटीन मिल जाएगी। ठीक है, तो अगर आपके पास एग नहीं है तो इसकी जगह आप स्नैक में चने चाट या फिर और कुछ भी ले सकते हो। अगर आपको जानना है स्नैक्स के बारे में तो और बाकी वीडियो भी देख सकते हो। ठीक है, या फिर हमें कमेंट कर सकते हो अगर पर्टिकुलर आपको स्नैक के लिए चाहिए वीडियो। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट मील में। हेलो एवरीवन, तो हमारा डिनर का टाइम हो चुका है। तो डिनर में क्या क्या है देखते हैं। डिनर में है मेरे पास दाल और पालक और साथ में पनीर मटर और आलू की सब्ज़ी। ठीक है, तो दाल से आपको प्रोटीन मिल जाएगी। और साथ में मेरे पास राइस है, ये करीबन 80 से 100 ग्राम के आसपास है। और यहाँ पे लिया मैंने पनीर की सब्ज़ी। पनीर की सब्ज़ी देखो, पनीर में क्या होता है, तुम्हारा कैल्शियम प्रोटीन होता है। ठीक है, मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा। ठीक है, ये क्या होता है, काफ़ी स्लो डाइजेस्टिव होता है। तो आपको पूरे रात भर ये आराम से डाइजेस्ट होगा और रात भर आपको एनर्जी प्रोवाइड करेगा। ठीक है, जिससे तुम्हारी सेल डिवीजन होने में हेल्पफुल होगी। राइट, साथ में मैंने मटर लिया है, प्रोटीन सोर्स हो गया, और तुम्हारा चावल कार्ब्स के लिए, और पालक तुम्हारा विटामिन के लिए। ओके, सो मिलते हैं फाइनल डेट में। बाय बाय। हेलो एवरीवन, सो ये मेरा लास्ट मील है जिसमें मैंने लिया है मिल्क, क्योंकि अभी मैं सोने जा रहा हूँ तो सोने से पहले मुझे मिल्क लेने की आदत है। राइट, सो इसमें मैंने ऐड किया है हल्दी आधा चम्मच विथआउट शुगर। राइट, सो गुड नाइट, बाय बाय। तो गाइज़ आशा करता हूँ कि ये जो डाइट प्लानिंग है फुल डे ऑफ ईटिंग का, वो आपको पसंद आई होगी और आपके वेट गेन में काफ़ी ज़्यादा मददगार रही होगी। ये जो डाइट प्लान है वो 40 से 50 केजी के लोग तक आराम से, मतलब क्या करना है, अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका वेट 40 केजी या 50 के से ज़्यादा है तो आप अपना न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट पर डे का कितना है, ये हमारी जो नेक्स्ट वीडियो है जहाँ हम न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट के बारे में बताया गया है, प्रोटीन कार्ब्स एंड फैट आपको कितना कितना लेना है, वहाँ जाके आप विजिट कर सकते हो। ठीक है, इससे आपको एक प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा कि आपकी प्रोटीन कार्ब्स और फैट की रिक्वायरमेंट कितनी है। ठीक है, और सेकंड चीज़ यार कि देखो, अगर तुम्हारी बजट कम है तो तुम्हें इस बात पे ध्यान नहीं देना है कि मेरी बजट कम है तो मैं कुछ खरीद नहीं सकता या फिर कुछ सप्लीमेंट बिना के नहीं बन सकता बॉडी। तो ऐसी कोई बात नहीं है। जो मेन चीज़ रिक्वायरमेंट होती है वो आपकी डेडिकेशन, कंसिस्टेंसी, ये मायने रखती है। अगर सप्लीमेंट खरीद के अगर बॉडी बन जाती तो हर कोई 5-6 हज़ार में बॉटल खरीद लेता और हर घर एक बॉडी बिल्डर बैठा रहता, बट इट्स नॉट पॉसिबल। राइट, सो तुमने अक्सर देखा भी होगा कि कुछ लोग जो रहते हैं जो शहर में रह के अच्छी जिम ज्वाइन करके और अच्छी सप्लीमेंट लेकर भी अच्छी बॉडी नहीं बना सकते, लेकिन तुमने वहीं दूसरी तरफ ये भी देखा होगा कि गांव में कोई रहने वाला जो बच्चा है वो भी अच्छी बॉडी बना लेता है। तो इससे ये पता चलता है कि आपकी डेडिकेशन और कंसिस्टेंसी और एक प्रॉपर नॉलेज, ये बस 3 चीज़ें मैटर करती है। सो आपको, अगर आपकी इनकम कम है तो आपको निराश नहीं होना है। ठीक है, आपको इस टाइम मोटिवेटेड रहना है। ठीक है, बाय बाय, हैव अ नाइस डे।